का एक छोटा सा वीडियो क्लिप आपके लिए अपने लिए तैयार कर रहा हूँ। इसे आप यूट्यूब पे, फेसबुक पे, गूगल पे और सभी वेबसाइटों पे देख सकते हैं। मैं इसको डाउनलोड करूँगा, अपलोड करूँगा। इंग्लिश चंद्रा रेलवे राइटर के नाम से आप इसे देख सकते हैं। और एक वीडियो क्लिप आप तैयार कर रहा हूँ यहाँ पे। डबल डेकर एक्सप्रेस अपने आप में एक नई और सभी सुविधाओं से युक्त और हाई स्पीड ट्रेन है। इसकी यहाँ स्पीड 120 किलोमीटर प्रति घंटे होती है।